हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल नॉलेजेबल ब्रेन। और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोयम अ लाइन स्टॉर्म सॉन्ग के बारे में। लेकिन पोयम डिस्कस करने से पहले हम जानते हैं कुछ बातें रॉबर्ट फ्रॉस्ट के बारे में। दोस्तों, रॉबर्ट फ्रॉस्ट का जन्म 1874 में हुआ था और उनकी डेथ 1963 में। वो एक फेमस अमेरिकन पोएट थे जो कि जाने जाते थे अपने रूरल लाइफ डिपिक्शन के लिए, अपनी मास्टरी ऑफ ट्रेडिशनल पोएटिक फॉर्म के लिए। उनकी पोएम्स में, उनके काम में जो थीम्स थे वो थे नेचर, इंडिविजुअलिज्म और एग्जिस्टेंशनल क्वेश्चन। जबकि लाइफ क्या है, लाइफ का पर्पस क्या है। नोटेबल वर्क रहे हैं द रोड नॉट टेकन, स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन अ स्नोई इवनिंग, मेंडिंग वॉल और ब्रिजेस। दोस्तों, मैंने इन चारों पे वीडियो बना रखी है, अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है। अगर आपको देखनी है तो आप जाके देख सकते हैं। और अगर आपको इंग्लिश लिटरेचर में कोई और वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, रॉबर्ट फ्रॉस्ट को कई सारे पोएट्री के लिए प्राइजेस भी मिले गए हैं, जैसे कि पुलिट्जर प्राइजेस फॉर पोएट्री। ये पोएम अ लाइन स्टॉर्म सॉन्ग उन्होंने लिखी थी 1913 में, और इसको पहली बार पब्लिश करा था अपनी कलेक्शन आ बॉयज विल में। पोएम उन्होंने तब लिखी थी जब उनका लिटरेरी करियर शुरू हुआ था। पोएम एक्सप्लोर करती है थीम जैसे लव, पावर ऑफ नेचर। पोएम में स्टॉर्म एक मेटाफॉर है जो लाइफ के चैलेंजेस और इमोशनल अपहीवल्स को दिखाता है। इमोशनल स्ट्रगल होता है उसको दिखाता है। चलिए अब हम इस पोएम को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं और समझते हैं। पोएम की शुरुआती लाइन में पोएट बोलते हैं, द लाइन स्टॉर्म क्लाउड्स फ्लाई टेटर्ड एंड स्विफ्ट, द रोड इज फॉलन ऑल डे। तो इन लाइनों का मतलब है कि जो क्लाउड्स है, जो बादल है, वो काफी तेजी से इधर उधर बिखरे हुए लग रहे हैं। एक लाइन स्टॉर्म का सीन है जो हैवी रेन स्टॉर्म होता है उसको इंडिकेट कर रहा है। रोड पूरा सूना सूना लग रहा है, जैसे पूरे दिन वहां से कोई नहीं गुजरा। तूफान भरा मौसम हो रहा है। आगे वो बोलते हैं, वेयर आर मेरियड स्नोई कॉट्स स्टोन्स लिफ्ट एंड द हूफ प्रिंट्स वैनिश अवे। लाइन का मतलब है, रास्ते पर वाइट सिलिकॉन के पत्थर बिखरे हुए हैं जो बारिश की वजह से इम्पोर्टेंट से दिख रहे हैं। कि जब बारिश पड़ी तो वो थोड़े दिख रहे हैं, शाइन से मार रहे हैं। जो घोड़े के रूफ प्रिंट्स निशान हैं वो बारिश के पानी से धुल चुके हैं। उस रोड पे कोई घोड़ा चला होगा, उसके मिट्टी के पैरों के जो निशान थे वो मिट चुके हैं क्योंकि बारिश हो रही है। आगे वो बोलते हैं, द रोड साइड फ्लावर्स टू वेट फॉर द बी एक्सपेंड देयर ब्लूम इन वेन। इन लाइनों में स्पीकर बोलते हैं, रोड साइड पर जो फूल थे वो इतने गीले हो गए हैं कि उन पर बीस मधुमक्खियां भी नहीं आ सकती हैं। और आगे वो कह रहे हैं कि उनका खिलना अब वेस्ट लगता है, जैसे उनकी ब्यूटी, उन फूलों की जो ब्यूटी है वो कहीं पे खो गई हो। आगे वो बोलते हैं, कम ओवर द हिल्स एंड फार विद मी एंड बी माई लव इन द रेन। इस लाइनों में पोएट अपनी बिलव्ड को इनवाइट कर रहे हैं कि चलो हिल पर, पहाड़ के ऊपर चले और इस रेन स्टॉर्म का, इस तूफान में साथ हो, इस तूफान का मजा ले। आगे वो बोलते हैं, द बर्ड्स हैव लेस टू से फॉर देमसेल्फ इन द वर्ड वर्ल्ड्स डोंट डिस्पेयर। इन लाइनों में वो बोलते हैं, बर्ड्स जो हमेशा अपने सॉन्ग से वुडलैंड को अलाइव करती थी, उस जगह को मधुर गीतों से ब्यूटी क्रिएट करती थी, अब उनका गाना काफी कम हो गया है क्योंकि बारिश हो रही है या गीली हो चुकी है। सब कुछ सैड सैड लग रहा है। आगे वो बोलते हैं, नाउ दीज नंबरलेस ईयर्स द एल्व्स ऑल्दो दे आर नो लेस देयर। इन लाइनों में पोएट बोलते हैं, पोएट कंपेयर कर रहे हैं कि जो बर्ड की साइलेंस को एल्फ से, जो कि एक मिथिकल क्रिएचर है, उससे कंपेयर कर रहे हैं, जो अब शायद कहानियों में ही है। बर्ड्स की साइलेंस भी वैसी ही लग रही है जैसे एल्फ की कहानियां फेड हो गई हैं। फिर वो बोलते हैं, ऑल सॉन्ग ऑफ द वुड्स इज क्रश लाइक सम वाइल्ड इजिली शेटर्ड रोज। पोएट कह रहे हैं कि वुड्स का म्यूजिक, मतलब कि जो चिड़िया गाना गाती थी, चहकती थी, एक वाइल्ड और फ्रेजाइल रोज की तरह, मतलब एक नाजुक गुलाब की तरह क्रश हो गया है जो इजीली टूट जाता है। आगे वो बोलते हैं, कम बी माई लव इन द वेट वर्ड्स कम वेयर
द bow rain when it blows। इन लाइनों में पोएट फिर अपने बिलव्ड को इनवाइट करते हैं कि चलो वेट वुड्स में चलें, जहाँ ब्रांचेस बॉव से बारिश गिरती है जब हवा चलती है। मतलब कि तूफानी भरी जो जगह है, अब पोएट ये कह रहे हैं कि चलो पेड़ों के नीचे चलते हैं। जब हवा चलेगी तो वो बारिश का पानी जो पेड़ों पे लगा रहता है वो जब झड़ेगा हम पे तो मजा आएगा। आगे कहते हैं देयर इज अ gale टू अर्ज बिहाइंड एंड ब्रूट आर सिंगिंग डाउन। लाइनों में वो कह रहे हैं कि एक स्ट्रॉन्ग विंड पीछे से ब्लो कर रही है, चल रही है, जो उनका गाना भी म्यूट कर देगी, ये उसकी आवाज दबा देगी। एंड द शैलो वाटर्स a flutter with wind from which to gather your cow। कहते हैं शैलो पानी में हवा के साथ रिपल्स बन रहे हैं, जबकि जो पानी जमीन पे गिरा हुआ है, हवा चल रही है तो उनमें हल्की हल्की छोटी छोटी लहरें से दिखाई दे रही है। और पोएट सोचता है कि उसकी बिलव्ड का जो गाउन है वो शायद पानी में लटपट हो जाएगा, पानी से भीग जाएगा। आगे कहते हैं व्हाट मैटर इफ वी गो क्लियर टू द वेस्ट एंड कम नॉट थ्रू ड्राई शॉट। पोएट कहते हैं कि क्या फर्क पड़ता है कि अगर वो पूरे वेस्ट तक गीले पैरों के साथ चले बिना ड्राई रहकर। मतलब कि बारिश का मौसम है, ऑब्वियसली पैर तो गंदे होंगे, गीले तो होंगे। बोलते हैं अगर पैर गीले हो भी जाए तो क्या हो गया। आगे वो बोलते हैं फॉर वाइल्डिंग ब्रॉच शेल वेट आर ब्रेस्ट द रेन फ्रेश गोल्डन रॉट। पोएट सोचता है कि वाइल्ड फ्लावर्स, गोल्डन रॉट मतलब जंगली फूल, तुम्हारे बदन को एक ब्रॉच जो हम कपड़ों में लगाते हैं ना, पिन, पिन की तरह खूबसूरत बनाएंगे। जो वाइल्ड फ्लावर्स हैं वो पोएट की बिलव्ड पर अगर उसके कपड़ों पे लगेंगे तो वो उसके कपड़ों की सुंदरता को और बढ़ाएंगे। जो रेन फ्रेश और गीले होंगे, मतलब कि वो जो फूल होंगे वो बारिश के पानी से भीगे हुए होंगे। दोस्तों अब तक हमने पोएम में पोएट बहुत ही ब्यूटीफुली बारिश के मौसम को, तूफान को डिस्क्राइब कर रहे हैं। वो बोल रहे हैं वो एक ऐसी सड़क पर है जहाँ पे पत्थर बिखरे हुए हैं। पहले उन्होंने शुरुआत में ये बोला। उन्होंने फिर बोला कि जो घोड़े के जो फुटप्रिंट थे, जो निशान थे उसके पैरों के, वो भी गायब हो चुके हैं क्योंकि बारिश हो गई है। रोड पे जो फूल लगे हुए थे वो गीले हो चुके हैं। मधुमक्खियां भी अब उस पर नहीं बैठ सकती हैं। उनकी सुंदरता वेस्ट है। आगे उन्होंने बोला अपनी बिलव्ड को कि चलो हम पहाड़ों पे चलते हैं, हिल साइड पर चलते हैं और वहां पे इस तूफान का मजा उठाते हैं। बोल रहे हैं कि इस मौसम में चिड़िया भी गाने नहीं गाती, चिड़िया भी नहीं चहकती है, क्योंकि अब उनके लिए एक सैड माहौल बन गया है। क्योंकि चिड़िया पेड़ पे रहती हैं, वो गीली हो रही हैं, वो परेशान है, इसलिए वो गायब हो गई हैं, चिड़िया वो छुप गई हैं। जैसे कि कोई मिथिकल क्रिएचर छुप जाते हैं कहानियों में से। वो अपनी बिलव्ड को बोलते हैं चलो वुड्स में चलते हैं, पेड़ों के नीचे हम बैठेंगे, जब हवा चलेगी तो जो पेड़ों का पानी है वो हवा के साथ हम पे गिरेगा, काफी ज्यादा मजा आएगा। वो बोलते हैं अपनी बिलव्ड को, बिलव्ड जब पोएट की बिलव्ड उसे जंगली फूलों को अपने कपड़ों पे, अपने गाउन पे लगाएगी तो उसके कपड़े और भी ज्यादा खूबसूरत हो जाएंगे। आगे पोएट बोलते हैं never this whelming east wind swell but it seemed like a sea's return। इन लाइनों में पोएट बोलते हैं ये एक स्ट्रॉन्ग ईस्ट विंड लगती है, जैसे सी वापस आ गई हो अपने एशियन टाइड के साथ। फिर वो बोलते हैं टू द एशियन लैंड वेयर इट लेफ्ट द शेल बिफोर द एज ऑफ द फर्न। ये विंड उन पुरानी जगहों की याद दिलाती है जहाँ सी शेल छोड़ दिए गए थे, फर्न प्लांट्स के टाइम से पहले, प्री हिस्टोरिक एरा का यहाँ पे जिक्र कर रहे हैं पोएट। आगे वो बोलते हैं एंड इट सीम लाइक द टाइम व्हेन आफ्टर डाउट आवर लव कम बैक अगेन। पोएट अपने और बिलव्ड के लव को याद करते हैं जो डाउट के बाद एक बार फिर वापस पूरी इंटेंसिटी के साथ आया था। मतलब कि उन दोनों के बीच में कोई लड़ाइयाँ हुई होंगी, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग होगी, लेकिन वापस से उनका प्यार एक इंटेंस रूप में वापस आया था। आगे वो बोलते हैं ओ कम फोर्थ इनटू द स्टोम एंड रोड एंड बी माई लव इन द रेन। इस लास्ट लाइन में पोएट फिर से अपनी बिलव्ड को उस तूफान, उस केओस के बीच में इनवाइट कर रहे हैं
और रेन में अपने साथ ऑफर कर रहे हैं। यहीं पे ये पोएम खत्म हो जाती है। ओवरऑल ये पोएम एक पैशनेट इनविटेशन है जिसमें नेचर के तूफान भरे चैलेंजिंग एस्पेक्ट के बीच पोएट अपनी लव की इंटीमेसी सेलिब्रेट करना चाहते हैं। बारिश और केओस एक मेटाफोर है कि लव की जो अनप्रिडिक्टेबिलिटी है और डेप्थ के लिए। प्यार में नोकझोंक होती है, मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, उसके लिए मेटाफोर के रूप में बारिश और केओस का यूज किया गया है। बेसिकली यहाँ पे पोएट अपनी लव को वापस बुला रहे हैं। होप आपको पोएम समझ में आ गई हो, और पोएम देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सी यू नेक्स्ट टाइम।